एक जंगल में एक कबूतर और तोता रहते थे। दोनों अच्छे दोस्त थे, लेकिन एक दिन झगड़ पड़े। कबूतर बोला, मैं सबसे तेज उड़ता हूँ। तोता हंसा, पर मैं सबसे ज्यादा बोल सकता हूँ। दोनों ने सबूत देने का फैसला किया। कबूतर आसमान में ऊंचा उड़ा, पर एक बाज ने उसका पीछा किया। तोता तुरंत चिल्लाया, बचाओ! जंगल के जानवर आ गए और बाज भाग गया। कबूतर ने तोता से कहा, मैं तेज हूँ, पर तेरी आवाज ने मेरी जान बचाई। तोता बहुत दुखी है क्योंकि उसको किसी ने लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब नहीं किया।